आज हम बात करेंगे क्लियर अलाइनर्स यानी कि सॉफ्ट स्प्लिट्स के बारे में। तो सॉफ्ट स्प्लिट्स या क्लियर अलाइनर्स कुछ इस तरह दिखते हैं। इनका इस्तेमाल किया जाता है ब्रक्सिज्म वाले पेशेंट्स में, यानी कि जिन पेशेंट्स में अनकॉन्शियस ग्राइंडिंग ऑफ टीथ है, जो कि ना जानते हुए भी दांतों को घिसते हैं रात को सोते समय। तो उन केसेस में ये यूज़ किया जाता है। उसमें हम क्या करते हैं कि ये जो क्लियर अलाइनर है ये उनके जॉ में, मुंह के अंदर इसे प्लेस किया जाता है, ताकि जब ऊपर वाले दांत नीचे वाले दांत से टकराएं तो उनके बीच में ये सॉफ्ट स्प्लिट आ जाए और दांतों को कोई डैमेज ना हो। इसका एक इस्तेमाल टीएम जॉइंट पेन के लिए भी किया जाता है।